तो गाइज़ यही है वो माइक जो अभी मैं मार्केट से ख़रीद के लाया हूँ, ताज़ा ताज़ा। अभी मैं इसे एक बार भी नहीं खोला हूँ। गाइज़ देखते हैं ये अंदर से कैसा लगता है। गाइज़ मैं इसे इसलिए ख़रीदा हूँ क्योंकि मेरे वीडियोज़ में वॉइस क्लियर नहीं आते थे। गाइज़ ये मुझे 150 का पड़ा है। देखते ही ये भीतर से कैसा लगता है दिखने में। तो गाइज़ देख सकते हैं भीतर से तो बहुत अच्छा लग रहा है देखने में, ठीक ठाक है। हम लोग इसे यूज़ कर, ये है वो क्लिप जिसमें ये पैक था। ये गाइज़ ये जो है मेरा माइक, ये 1.5 मीटर का है, काफ़ी ज़्यादा लंबा है, ठीक ठाक सा है। और 150 में और क्या ही मांग सकते हैं हम लोग। तो गाइज़ वीडियो लाइक कर दे के चैनल सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।